नमस्कार दोस्तों, डिक्टेशन शुरू करेंगे 3 सेकंड पश्चात। अध्यक्ष महोदय, अल्पविराम मंत्री जी ने अपने उत्तर में जो कमियां बताई हैं, मैं समझता हूँ कि उनके अलावा और भी बहुत सी कमियां हैं जिनकी तरफ उनको ध्यान देना होगा और उन कमियों की वजह से भी टेलीफोन खराब हो जाते हैं। पूर्ण विराम। इसमें इस या उस पक्ष की बात नहीं है। पूर्ण विराम। एक तो मशीन की खराबी की वजह से यह होता है और दूसरे आपके अफसर भी इसके लिए जिम्मेदार होते हैं। पूर्ण विराम। मशीन और अफसर दोनों का साथ चलता है। पूर्ण विराम। आप देखें कि एक एक्सचेंज में आपके अफसर रहते हैं। पूर्ण विराम। इतने अफसर होने के बावजूद भी आप देखें कि चाहे पार्लियामेंट के सदस्य हों या आम नागरिक, क्या कोई भी अफसर सिवाय लाइनमैन के ऊपर का कभी चेक करने के लिए जाता है? क्वेश्चन मार्क। कौन चेकिंग करने जाता है? क्वेश्चन मार्क। कैजुअल लेवल जो होती है वही जाती है, जिसको इंस्पेक्टर नियुक्त करता है। पूर्ण विराम। इस लेवल के पास कोई औजार नहीं होते हैं और ना अक्ल और ना ज्ञान। पूर्ण विराम। इधर उधर घुमा कर वह देखता है और चला जाता है। पूर्ण विराम। नतीजा यह होता है कि फिर अगले दिन फोन खराब हो जाता है। पूर्ण विराम। इस वास्ते क्या आपके जो अफसर हैं, जो एक्सचेंज अफसर हैं, अल्पविराम, उनको आप निर्देश दें कि वे ऑफिस में ही ना बैठे रहें बल्कि फील्ड में भी जाएं। अल्पविराम। घूम फिर कर भी देखें कि क्या काम ठीक हो रहा है और जहाँ खराबी दूर की जाती है वह वास्तव में ठीक से दूर की जाती है या नहीं।
पूर्णविराम पैराग्राफ चेंज। यह भी देखने में आया है कि इंस्पेक्टर जो कहता है कि 10 कैजुअल लेबर्स को उसने नियुक्त किया है, अल्पविराम वास्तव में 5 को ही बहाल करता है और बाकी 5 के पैसे जेब में डाल लेता है, पूर्णविराम। आप कहते हैं कि आपके अफसर सब अच्छे हैं, पूर्णविराम। यह सर्टिफिकेट आप ही उनको दें, पूर्णविराम। यह आपका विभाग है, पूर्णविराम, लेकिन इन सब चीज़ों को भी आप देखें, पूर्णविराम पैराग्राफ चेंज। डुप्लीकेट बिल क्यों आते हैं, क्वेश्चन मार्क। एक साल में कितनों के पास आते हैं और कितने लोगों को डुप्लीकेट बिल्स के लिए लाइन में जाकर खड़ा होना पड़ता है, पूर्णविराम। इसको आप देखें। बिल का भुगतान नहीं होता है तो लाइन काट दी जाती है, पूर्णविराम। डुप्लीकेट बिल्स के लिए जो लाइन लगानी पड़ती है, इसका क्या कारण है, पूर्णविराम। क्या इसलिए तो नहीं होता कि बिल भेजे ही नहीं जाते, पूर्णविराम स्टॉप। धन्यवाद।